साथियों नमस्कार, मैं कवि सीएल दीवाना फिर आपका यूट्यूब में श्री दीवाना साहित्य कला नवयुवक मंडल समिति आपका फिर से तहे दिल से स्वागत वंदन अभिनंदन करती है। तो दोस्तों, इसी खुशी में एक कविता सुनते हैं जिसका शीर्षक है उसके बीचों बीच धुआंधार निकलता है। यारो धनबाद के भटिंडा प्रपात का क्या है कहना, यारो धनबाद के भटिंडा प्रपात का क्या कहना है। उसके सौंदर्य का अवलोकन करके मन मोहित होता है। उसके सौंदर्य का अवलोकन करके मन मोहित होता है। कल कल बहती रहती है नदियाँ, कल कल बहती रहती है नदियाँ, झरझर करता रहता है झरना। कल कल बहती रहती है नदियाँ, झरझर करता झरता रहता है झरना। जिसका दीदार करके मन प्रसन्न हो जाता है, जिसका दीदार करके मन प्रसन्न हो जाता है। प्रपात के चारों तरफ हरियाली छाई है, प्रपात के चारों तरफ हरियाली छाई है। उसके बीच धुआंधार का उठना बड़ा अच्छा लगता है, उसके बीच में धुआंधार का उठना बड़ा अच्छा लगता है। लोग अक्सर वहाँ आकर नहाते हैं, लोग अक्सर आकर वहाँ नहाते हैं। परिवार के संग आकर खुशियाँ मनाते हैं। लोग वहाँ आकर अक्सर नहाते हैं, परिवार के संग आकर खुशियाँ मनाते हैं। यहाँ शौकीन लोग भी झरने की गूंज को सुनते हैं, यहाँ शौकीन लोग भी झरने की गूंज को सुनते हैं। हरियाली के साथ साथ खुशहाली मनाते हैं, हरियाली के साथ साथ खुशहाली मनाते हैं। कहता है कवि सीएल दीवाना, कहता है कवि सीएल दीवाना, हमने देखा है भटिंडा का जलप्रपात। कहता है कवि सीएल दीवाना, हमने देखा है भटिंडा का जलप्रपात। जहाँ अवलोकन करके मन मोहित होता है, जहाँ अवलोकन करके मन मोहित होता है, मन मोहित होता है। आइए दोस्तों, इसी खुशी में एक और कविता सुनते हैं जिसका शीर्षक होता है जीवन में एक प्रभाव पड़ता है। यारो इंसान की पहचान भी बड़ी अजीब सी होती है, यारो इंसान की पहचान भी बड़ी अजीब सी होती है। बचपन में दूसरा स्वभाव रहता है, युवा काल में स्वभाव बदल जाता है। बचपन में दूसरा स्वभाव रहता है, युवा काल में स्वभाव बदल जाता है। उसका रहन सहन भी बदल जाता है, उसका रहन सहन भी बदल जाता है। युवा काल से पहचान बनती है, फिर उसका बोल चाल स्वभाव में परिवर्तन भी जीवन में आता है। युवा काल से पहचान बनती है, फिर उसका बोल चाल स्वभाव में परिवर्तन भी जीवन में आता है। उसके रहन सहन बोली भाषा का जीवन में एक प्रभाव पड़ता है, उसके रहन सहन बोली भाषा में एक प्रभाव पड़ता है। कहता है कवि सीएल दीवाना, फिर वह अपने कर्म से जाना जाता है, फिर वह अपने कर्म से जाना जाता है, फिर वह अपने कर्म से जाना जाता है, वो अपने कर्म से जाना जाता है। साथियों, इसी खुशी में एक और कविता सुनते हैं, तो आइए सुनते हैं। राजा रानी में बड़ा प्रेम था, राजा रानी में बड़ा प्रेम था। यारो हमने सुनी कहानी थी, वो दादाजी की जुबानी थी। यारो हमने सुनी कहानी थी, वो दादाजी की जुबानी थी, पिताजी की मौजूदगी में। यारो हमने सुनी कहानी थी, वो दादाजी की जुबानी थी, पिताजी की मौजूदगी में, पिताजी के मौजूदगी में। यारो हमने सुनी कहानी थी, पिताजी की मौजूदगी में। यारो हमने सुनी कहानी थी, एक था राजा एक थी रानी, दोनों में अटूट प्रेम था। एक था राजा एक थी रानी, दोनों में अटूट प्रेम था। प्रजा के प्रति विशेष ख्याल नहीं था, प्रजा के प्रति विशेष ख्याल नहीं था, इसलिए राज्य में हलचल मच गई थी, इसलिए राज्य में हलचल मच गई थी। राजा रानी में प्रेम बढ़ता गया, राजा रानी में प्रेम बढ़ता गया। कहता है कवि सीएल दीवाना, कहता है कवि सीएल दीवाना, मर गए राजा मर गई रानी, ख़त्म हो गई कहानी। मर गए राजा मर गई रानी, ख़त्म हो गई कहानी, ख़त्म हो गई कहानी, ख़त्म हो गई कहानी। में एक और कविता सुनते हैं जिसका शीर्षक है
थोड़ा सा संभल संभल कर। यारों बरसात के मौसम में सुहाने मौसम की खुशी होती है। यारों बरसात के मौसम में सुहाने मौसम की खुशी होती है। खुशियों से झूमता है मन। बारिश में भीगो मगर थोड़ा संभल संभल कर। बारिश में भीगो मगर थोड़ा संभल संभल कर। हर मौसम का अपना भी अलग सा एक आनंद आता है। हर मौसम का अपना भी अलग सा आनंद आता है। मौज मस्ती भी बरसात में अक्सर मिलती जुलती रहती है। मौज मस्ती भी बरसात में अक्सर मिलती जुलती रहती है। बारिश का मौसम आते ही तपिश गर्मी से निजात मिलती है। बारिश का मौसम आते ही तपिश गर्मी से निजात मिलती है। कहता है कभी सियल दीवाना। यारों बरसात के मौसम में सुहाने मौसम की खुशी होती है। यारों बरसात के मौसम में सुहाने मौसम की खुशी होती है।